वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू जर्नल टिप इन्फो। कैसे हैं दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो आज हम रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर पढ़ रहे हैं एलर्जिक रिनिटिस एंड कफ। एलर्जिक रिनिटिस और कफ के जो प्रोटोटाइप ड्रग्स हैं वो पढ़ रहे हैं। तो इसके अंदर आज हम पढ़ेंगे व्हाट इज एलर्जिक रिनिटिस एंड अल्फा एडिनर्जिक एगोनिस्ट और एंटी हिस्टामिन। और जो कफ के अंदर जो ड्रग इस्तेमाल होती हैं कोडीन और डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, ये हम ड्रग्स डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं आज के लेक्चर। ये देखो बेटा, चैप्टर शुरू करने से पहले मैं आपको बताता हूँ इस चैप्टर के अंदर कौन कौन सी ड्रग्स इस्तेमाल होती हैं। उस चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम की जो डिसीज रहती हैं वो हम डिस्कस कर रहे हैं। इसकी प्रोटोटाइप ड्रग रेस्पिरेटरी सिस्टम की डिसीज जो है मेजर जो 3 है, अस्थमा, एलर्जिक रिनिटिस और कफ। अस्थमा की हम पढ़ चुके थे, उसके अंदर आता था बीटा 2 एडिनर्जिक एगोनिस्ट और कोर्टिकोस्टेरॉइड, मोटिलकॉक्सियोफाइलिन। जो एलर्जिक रिनिटिस है उसमें अल्फा एडिनर्जिक एगोनिस्ट है और इसके अंदर हिस्टामिन एंटी हिस्टामिन आ जाता है। इसके अलावा जो है इसके अंदर कोर्टिकोस्टेरॉइड मोटिलकॉस्ट आ जाता है। ठीक हो गया। कफ के अंदर आज भी हम पढ़ेंगे, कफ के अंदर पढ़ेंगे कोडीन और पढ़ेंगे डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन। ये दो मेन ब्रांड है, ये पढ़ेंगे बस। ठीक है, शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज के लेक्चर में होगा एलर्जिक रिनिटिस और दूसरे नंबर पर होगा कफ। इन दोनों प्रोटोटाइप ड्रग्स पढ़ी जाएंगी। शुरू करते हैं आज का लेक्चर। चलिए स्टूडेंट्स, आपको सबसे पहले बताते हैं एलर्जिक रिनिटिस क्या होता है। एलर्जिक रिनिटिस का दूसरा नाम है ही फीवर। ठीक है ना, क्या नेम है? ही फीवर। ये इन्फ्लेमेशंस ऑफ मिकस मेम्ब्रेन ऑफ नोज। नोज की जो मिकस मेम्ब्रेन होती है वहाँ पर जो इन्फ्लेमेशन क्रिएट होती है, सोजिश क्रिएट होती है, उसको हम क्या कहते हैं? एलर्जिक रिनिटिस। और इसकी निशानियाँ ये हैं, इसके एलर्जिक रिनिटिस से आपको स्नीजिंग एंड छींकें वगैरह आ सकती हैं, इची नोज, नोज के अंदर खारिश हो सकती है, आंखों में खारिश हो सकती है, पानी आ जाता है, वाटरी रेनोरिया यानी आंखों में पानी आ जाता है, नेजल कंजक्शन, नाक जो है कंजक्शन कंजक्शन यानी सिकुड़ जाती है यानी इसकी छींकों की वजह से। इट इज़ ड्यू टू इनहेलेशन ऑफ सच एलर्जेंस। ये तमाम डिसीज क्यों होती हैं, एलर्जिक रिनिटिस क्यों होता है? ये कोई ना कोई जो एलर्जेंस होता है वो हम इनहेल कर लेते हैं अपने नाक के अंदर। डस्ट को मिसाल के तौर पर एलर्जन कौन सी है? डस्ट है, पोलन है, एनिमल डेंगर है यानी एनिमल डेंड्रफ, एनिमल का कोई ना कोई मटीरियल। ठीक है, इस वजह से एलर्जिक रिनिटिस होता है। और ये जो एलर्जिक रिनिटिस किस तरह होता है कि फॉरेन पार्टिकल जैसे कि मास्ट सेल होते हैं वो इंटर होते हैं वाया नेजल और उसको मीडिएटर क्रिएट करते हैं, जैसे हिस्टामिन क्रिएट होता है। हिस्टामिन से क्या होता है? ब्रोंचोस्पर्म्स का होती है। ब्रोंचोस्पर्म का मतलब है कि जो म्यूकस मेम्ब्रेन्स होती है वो क्या होती है, उसकी इन्फ्लेमेशन क्रिएट हो जाती है ब्रोंकोस्पर्म की वजह से। तो ये इसका तमाम तरीकाकार है एलर्जिक रिनिटिस का। मी आपको समझ आ रही होगी बेटे। अब हम पढ़ रहे हैं प्रोटोटाइप ड्रग ऑफ एलर्जिक रिनिटिस। एलर्जिक रिनिटिस की जो प्रोटोटाइप ड्रग्स है वो पढ़ते हैं। प्रोटोटाइप ड्रग जो है वो यही हैं जो आपको पहले मैंने बताई हैं। अल्फा एडिनर्जिक एगोनिस्ट है, उसके अंदर फिनाइलफ्रीन है, ऑक्सामेटाजोलोन है, एंटी हिस्टामाइन है और कोर्टिकोस्टेरॉइड मोटिलुकास्ट है। ठीक है, ये तमाम किसी प्रोटोटाइप ड्रग एलर्जिक रिनिटिस। सबसे पहले हम पढ़ेंगे अल्फा एडिनर्जिक एगोनिस्ट। अल्फा एडिनर्जिक एगोनिस्ट क्या होता है? इसके अंदर शॉर्ट एक्टिंग ड्रग्स भी होती हैं और लॉन्ग एक्टिंग भी होती हैं। शॉर्ट एक्टिंग में आता है फिनाइलफ्रीन और लॉन्ग एक्टिंग में आता है ऑक्सीमेटाजोलिन। जो फिनाइलफ्रीन है शॉर्ट एक्टिंग है, ये किस काम आती है? कंस्ट्रक्ट डायलेट आर्टरीज यानी जो जो आर्टरीज डायलेट हुए होते हैं उसको कंस्ट्रक्ट करना होता है, इसका काम होता है। इन नेजल मुकेसा आंखों नाक के जो मेम्ब्रेन होती है उसके अंदर जो आर्टरीज होते हैं उसको डायलेट करना होता है। रिड्यूस एयर रेजिस्टेंस, एयर रेजिस्टेंस यानी सांस लेने में जो रुकावट होती है उसको कम करना होता है। ठीक है, ये है फिनाइलफ्रीन का काम। ये क्या है? अल्फा एडिनर्जिक
एगोनिस्ट शॉर्ट एक्टिंग। जो लॉन्ग एक्टिंग है ऑक्सीमेटाजोलाइन, ये यूज़ होती है एज एन एरोसोल। एरोसोल यानी इसको हम सूंघ के, नाक के जरिए से सूंघ कर भी इस्तेमाल करते हैं, जिससे हमारे मिकस मेम्ब्रेन्स का जो काम होता है वो बेहतर हो जाता है, जिसके अंदर कंजक्शन जो होती है वो नहीं होती है, इजीली पास हो जाता है। ये जो फार्मूलेशन होती है, चाहे फिनाइलफ्यूरिन की है या ऑक्सीमेटाजोलाइन की है, ये 3 डेज तक हम इस्तेमाल करते हैं। अगर ज़्यादा दिन इस्तेमाल करें तो रीबाउंड ऑफ नेजल कंजक्शन, रीबाउंड ऑफ नेजल कंजक्शन का रिस्क क्रिएट हो जाता है अगर ज़्यादा इस्तेमाल करें 3 दिन से ज़्यादा। इसके बाद जो दूसरी ड्रग है उसका नाम है एंटीहिस्टामिन। ये भी किसकी ड्रग हैं? ये भी एलर्जिक रिलेटेड की ड्रग हैं। इसके ये यूज़ होती हैं ट्रीटमेंट ऑफ स्नीजिंग वार्टिनेरिया, यानी आंखों में पानी वगैरह आ जाता है, चीखें वगैरह आती हैं, उसमें भी एंटीहिस्टामिनिक इस्तेमाल करते हैं, H1 रिसेप्टर्स। ठीक है। इट इज़ यूज फॉर एलर्जिक रिलेटेड यूज बाय हिस्टामिनिक रिलीज, यानी ट्रीटमेंट, यानी किसकी ट्रीटमेंट में इस्तेमाल होती है? एलर्जिक रिलेटेड की, और हिस्टामिनिक रिलीज करके। ठीक है। नेक्स्ट जो ड्रग है, प्रोटोटाइप ड्रग है कफ की। कफ की हम पढ़ते हैं। कफ की जो प्रोटोटाइप ड्रग है बेटा वो मेन कोडीन है, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन है, ये यहाँ पढ़ेंगे बच्चे और नहीं बोलेंगे। कोर्टिकोस्टेरॉइड्स आप पहले पढ़ चुके हैं। कोर्टिकोस्टेरॉइड जो थे ये बेसिकली यहाँ पर लिखना था कोडीन, कोर्टिकोस्टेरॉइड लिखा गया है, तो आप इसको काट के कर लें। कोर्टिकोस्टेरॉइड को काट के क्या करना है आपने इसको काट के करना है कोडीन। कोडीन हम पढ़ रहे हैं ना, तो कोडीन जो है किसकी ड्रग है? कफ की ट्रीटमेंट में इस्तेमाल होती है। और जो कोर्टिकोस्टेरॉइड थे एलर्जिक रिनिटिस में इस्तेमाल होते हैं। एलर्जिक रिनिटिस हम पहले पढ़ चुके हैं। अब है कोडीन। कोडीन डिक्रीज द सेंसिटिविटी ऑफ कफ सेंटर इन सेंट्रल नर्वस सिस्टम, यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो हमारा होता है, CNS जो होता है, उसके अंदर कोडीन जो है उसकी सेंसिटिविटी को कम करने में इस्तेमाल होती है। जब सेंट्रल नर्वस सिस्टम की सेंसिटिविटी कम होती है, इससे हमारी कफ की ट्रीटमेंट होती है। टू पेरिफेरल स्टिमुलाई एंड डिक्रीज म्यूकस सिक्रीशन, यानी जो पेरिफेरल हमारी स्टिमुलाई होती है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम की जो पेरिफेरल स्टिमुलाई होती है, उसकी म्यूकस डिक्रीज म्यूकस सिक्रीशन, उसके अंदर म्यूकस सिक्रीशन हो रही होती है, जिसकी वजह से कफ क्रिएट होती है। कफ क्रिएट करने की जो वजह होती है म्यूकस सिक्रीशन वो कम होती है, और कोडीन उसको कम करके क्या करती है? कफ की ट्रीटमेंट करती है। थेरापेटिक यूज का यही है, कफ की ट्रीटमेंट इस्तेमाल होती है। ऑल दीज डोजेज आर लोअर देन दैट गिवन इन एनाल्जेसिक, यानी जो एनाल्जेसिक में हम इसकी हाई डोज देते हैं, इसके अंदर कम डोज देते हैं ताकि वो बंदा जो है एनाल्जेसिक एनेस्थीसिया में ना चला जाए। बट स्टिल हैव अ कॉमन साइड इफेक्ट, यानी इसके जो एनेस्थीसिया एनाल्जेसिक के हैं और कोडीन के इस्तेमाल करने के, चाहे लोअर डोज के ऊपर या हाई डोज के ऊपर, इनके साइड इफेक्ट सेम है। साइड इफेक्ट में आ जाता है कॉन्स्टिपेशन, डिस्फोरिया, फेटीक। ठीक है ना, 3 साइड इफेक्ट हैं, कॉन्स्टिपेशन, डिस्फोरिया, फेटीक, यानी थकावट वगैरह हो सकती है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फन जो है सेकंड ड्रग है किसकी? कफ की। ये है इट इज सिंथेटिक डेरिवेटिव ऑफ मॉर्फिन, यानी ये सिंथेटिक का मतलब है कि इसको हम खुद ही डिज़ाइन करते हैं। ये मॉर्फिन का डेरिवेटिव है, यानी मॉर्फिन से अखज़ की जाती है जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फाइन है, और इस सप्रेस करती है रिस्पॉन्स ऑफ सेंट्रल नर्वस सिस्टम, सेंट्रल कफ सेंटर। जो कफ सेंटर जो होता है उसका रिस्पॉन्स क्या कहते हैं? सप्रेस, जिससे रिस्पॉन्स सप्रेस करने की वजह से खांसी नहीं होती। इट हैव नो एनाल्जेसिक साइड इफेक्ट, इसके एनाल्जेसिक साइड इफेक्ट नहीं होते जैसे एंटी टिश्यूज डोजेस। It has a better side effect of that codeine and has verified be equally effective for cough suppression, यानी कोडीन और इसके जो है ना साइड इफेक्ट, कोडीन के इसके साइड इफेक्ट कम है, लेकिन इसकी जो थेरापेटिक यूज है वो बराबर है कोडीन की निस्बत। इससे कफ सप्रेशन यानी खांसी नहीं होती, जैसे खांसी करते हैं वो इससे नहीं होती डेक्स्ट्रोमेथोर्फन से। ठीक हो गया। आगे टेस्ट है, टेस्ट आप देख लें, एग्जाम का टाइम हो रहा है तो मैं खामोश हो रहा हूँ, तो आप देख लें ये टेस्ट क्या है, क्वेश्चन क्या है, इसको अटेम्प्ट जरूर करना है। फ्यूचर में हम ये पढ़ेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।